सावन के महीने में खुरापातियों ने कांवड़ यात्रा के बैनर फाड़कर उस पर की पेशाब, आरोपी गिरफ्तार। बता दें खबर उत्तर प्रदेश के बरेली जनपद की है, जहां थाना क्षेत्र इज्जत नगर के बिहारमान नगला निवासी चमन मुनीर और फैजल ने बड़ी बिहार बीडीए कॉलोनी में लगे कांवड़ यात्रा के पोस्टर फाड़ दिए और शंकर जी के चित्र पर पेशाब करने लगे। चमन मुनीर और फैजल ने हिंदू आस्था को ठेस पहुंचाते हुए अनैतिक कृत्य किया, जिसकी सीसीटीवी फुटेज भी साक्ष्य के बतौर मौजूद है। उपरोक्त तीनों अभियुक्तों के शहर का माहौल खराब करने की कोशिश की है। जब करनी सेना के जिलाध्यक्ष ठाकुर राहुल सिंह को इस मामले का पता चला तो तत्काल प्रभाव से संज्ञान लेते हुए उन्होंने तीनों अभियुक्तों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करा दी, जो कि थाना इज्जत नगर में एफआईआर दर्ज कराई। अब बता दें कि देखना यह होगा कि थाना इज्जत नगर पुलिस इन अभियुक्तों को गिरफ्तार करने के बाद जेल भेजती है या नहीं, क्योंकि सूत्रों के द्वारा यह जानकारी प्राप्त हो रही है कि मामले को दबाया जा रहा है। देखिए, मेरा नाम ठाकुर राहुल सिंह है, मैं करनी सेना का जिलाध्यक्ष हूँ। पूरा मामला जो है वो कांवड़ यात्रा से जुड़ा हुआ है। थाना इज्जत नगर के अंतर्गत एक बड़ी बिहार पड़ता है। बड़ी बिहार के पास में एक कांवड़ियों का एक पोस्टर लगा हुआ था। कुछ मुस्लिमों द्वारा उस पोस्टर को फाड़ा गया और फाड़ने के बाद उस पर जो है जूते चप्पल चलाए गए और शंकर भगवान की जो मूर्ति थी उस पर बनी हुई, उस पर बाथरूम करने का काम किया गया। तो आरोपी 3 हैं, तीनों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। देखिए, 3 आरोपी थे उसमें जो पोस्टर को फाड़ रहे थे, उनकी तीनों की गिरफ्तारी हो गई है। न्यायालय के सामने पेश करने